बड़ी हुई दाढ़ी, हाथ में AK-47 और लंबे बाल। मैं बात कर रहा हूँ राष्ट्रीय राइफल्स की। ये ना ही खाते हैं ना ही पीते हैं, सिर्फ शिकार करते हैं और 72 हुरों के पास ले जाने की जिम्मेदारी भी इन्हीं की होती है। राष्ट्रीय राइफल्स इंडियन आर्मी की एक स्पेशलाइज्ड काउंटर टेररिज्म फोर्स है जो मेनली जम्मू एंड कश्मीर में ऑपरेट करती है। इसका फॉर्मेशन इंसर्जेंसी और टेररिज्म को कॉम्बैट करने के लिए किया गया था। ये फोर्स देश की सिक्योरिटी को इंश्योर करने और एक वॉलेटाइल रीजन में पीस बनाए रखने में क्रिटिकल रोल प्ले करती है। इंडियन आर्मी के अलग अलग यूनिट से पर्सनल को सिलेक्ट किया जाता है ताकि उन्हें इस फोर्स का हिस्सा बनाया जा सके और ये अपनी इफिशिएंसी के लिए फेमस है। राष्ट्रीय राइफल का एस्टेब्लिशमेंट 1990s में हुआ था जब जम्मू एंड कश्मीर में काफ़ी इंसर्जेंसीज और टेररिज्म पीक पे थी। राष्ट्रीय राइफल्स अपने सर्च एंड डिस्ट्रॉय मिशंस, इंटेलिजेंस बेस्ड रेड्स, फॉरेस्ट, माउंटेन्स और अर्बन एरियाज में स्ट्रेटेजिक एक्शंस के लिए जाने जाते हैं। ये लॉ एंड ऑर्डर बनाए रखने के साथ साथ इन्फिल्ट्रेशन रोकने में भी मदद करती है।